हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अनलिमिटेड साउंड इफ़ेक्ट मिल जाते हैं जिन पर आपको कभी भी कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगा, जिन्हें आप अपनी यूट्यूब की, इंस्टाग्राम की, फेसबुक की वीडियो में यूज़ कर सकते हैं और 1 सेकंड में आप यहाँ से किसी भी साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको मिलता है सर्च का ऑप्शन, यानी आप यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट को सर्च भी कर सकते हैं, जैसे मोटिवेशनल, सैड, फ़नी, डांस। आप जिस टाइप का आप चाहते हैं आपको सर्च बार में लिख देना है, उसी टाइप के आपको यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट मिल जाएंगे। इस साइट पर नए लोग कैसे आएंगे यहाँ पर, इसके लिए मैं यहाँ से अब बैक होता हूँ। बैक होने के बाद अब मैं आपको शुरू से बताता हूँ कैसे आप यहाँ पर आ सकते हैं। आपको अपने मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और सर्च बार में लिखना है myinstant.com और पहली जो वेबसाइट आएगी उस पर क्लिक कर देना है और डायरेक्ट आप यहाँ पर बिना लॉगिन किए आ जाएंगे। और यहाँ से आप किसी भी साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, यूट्यूब की, फेसबुक की, इंस्टाग्राम की वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। कभी भी कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगा। डाउनलोड Alright, this time here's Hulk! But you're gonna Just do it, Raging. Don't let your dreams be dreams.